फागुन की बहार आ गई। ठंडी ठंडी हवाओं में अब हल्की सी गर्माहट घुलने लगी थी। आमों पर बौर आ गए थे और गेहूं की बालियां झूम रही थीं। ये कहानी है राजस्थान की सरहद पर बसे एक छोटे से गांव सुखपालिया की। यहाँ होली का मतलब सिर्फ रंग नहीं, बल्कि उन रिश्तों को संवारना होता था जो साल भर की भागदौड़ में कहीं खो से जाते हैं। होली में अब सिर्फ 3 दिन रह गए थे। गांव की चौपाल पर बुजुर्ग बैठे हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। अरे भैरू सिंह, सुनते हो? इस बार होली पर मैं तुम्हारे यहाँ सबसे पहले रंग लगाने आऊंगा। कल्लू, तू मुसलमान है, तुझे होली में क्या रखा है? हा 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 भैरू सिंह, रंग तो देखता नहीं कि किस धर्म का है, बस लग जाता है और सब एक जैसे कर देता है। और हाँ, मेरे बाबा ने कहा था, इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है। भैरू सिंह चुप हो जाता है। दूसरी तरफ मीरा और कमला पानी भरने के लिए नल पर मिली। मीरा धीरे से, कमला, इस बार होली पर तू मेरे घर आएगी ना? कमला डरते हुए, मीरा दीदी, लोग क्या कहेंगे? तुम ऊंची जाति की हो, मैं। मीरा बीच में टोकते हुए, चुप कर कमला, जाति पाति सब मिट्टी में मिल जाती है जब रंग लगता है। तू जरूर आना और अपनी बनाई हुई घुघरी लाना। कमला आंखों में आंसू लिए, दीदी, तुम सच में चाहती हो मैं आऊं? हाँ, और सुन, चुन्नी देवी ने कहा है कि इस बार होली पर सब एक साथ खेलेंगे, कोई भेदभाव नहीं। गांव के बाहर एक पुराने पीपल के पेड़ के नीचे बंसी बैठा था। उसके हाथ में एक पुरानी फोटो थी। बंसी खुद से बड़बड़ाते हुए, होली होली, 40 साल पहले वो लाल रंग सब खत्म हो गया। इतने में चुन्नी देवी वहां से गुजरी। बंसी को देखकर रुक गईं। अरे बंसी, यहाँ क्यों बैठे हो? सब ठीक है? और ये तुम्हारे हाथ में क्या है? बंसी डरते हुए फोटो छुपाते हुए, कुछ नहीं, कुछ नहीं। दिखाओ मुझे। बंसी ने हिचकिचाते हुए फोटो दिखाई। उसमें 2 जवान लड़के थे, एक भैरू सिंह था और दूसरा जग्गा। चुन्नी देवी चौंकते हुए, ये तो भैरू सिंह और जग्गा है, दोनों साथ में। और ये कब की फोटो है? बंसी आंखें भिगोते हुए, 40 साल पुरानी। तब दोनों में ऐसी दोस्ती थी कि देखने वाले हैरान रह जाते। एक साथ रहते, एक साथ खाते, एक साथ होली खेलते। फिर ऐसा क्या हुआ कि दोनों दुश्मन बन गए? मैं नहीं बता सकता, लेकिन इस बार होली पर हो सकता है सब ठीक हो जाए। चुन्नी देवी सोच में पड़ते हुए समझ गई। तू चिंता मत कर, मैं कुछ करती हूँ। अगले दिन गांव के बाजार में भैरू सिंह और जग्गा आमने सामने आ गए। जग्गा गुस्से में, हट मेरे रास्ते से भैरू। मैं हटूं? तू कौन होता है मुझे रास्ता बताने वाला? दोनों में तू मैं शुरू हो गई। भीड़ जमा हो गई। बस करो, दोनों बस करो। 40 साल हो गए, अब भी दिल में जलन है क्या? कल्लू, तू दखल मत दे, ये मेरा दुश्मन है। दुश्मन? किसने बनाया मुझे दुश्मन? तूने बनाया। चुन्नी देवी आगे बढ़ते हुए, चुप, दोनों चुप। कल होली है, कल तुम दोनों चौपाल पर मिलोगे और मैं चाहती हूँ कि तुम दोनों साथ में होली खेलो। भैरू सिंह हंसते हुए, ये कभी नहीं हो सकता। मैं भी नहीं खेलूंगा उसके साथ। बंसी आगे आते हुए, खेलोगे? सब चौंक गए। बंसी पहली बार इतनी साफ आवाज में बोला था। भैरू सिंह और जग्गा को देखते हुए, तुम दोनों को पता है मैं कौन हूँ? मैं बंसी नहीं हूँ, मैं हूँ बसंत, तुम दोनों का सबसे अच्छा दोस्त। 40 साल पहले हम तीनों, मैं बसंत, भैरू और जग्गा, एक जान थे। एक ही थाली में खाते, एक ही चारपाई पर सोते। होली आती तो हम तीनों का रंग देखते ही बनता था। फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि मैं ही इस गांव का बंसी बनकर रह गया। बसंत, तू वो बसंत है जो? वही, 40 साल पहले
होली के दिन ही हम तीनों में झगड़ा हुआ था। तुम दोनों ने एक दूसरे पर जमीन को लेकर इल्जाम लगाए। मैंने बीच बचाव करना चाहा तो तुम दोनों ने मुझे ही दुश्मन समझ लिया। मैं टूट गया। उस दिन मेरा दिमाग खराब हो गया। मैं भूल गया कि मैं बसंत हूं, बस बंसी बनकर रह गया। बसंत, तू हमारा भाई था और हमने तुझे। चुप! अब रोना नहीं। आज मुझे सब याद आ गया। चुन्नी देवी ने कल जो फोटो देखी उससे मेरी याददाश्त लौट आई। अब बताओ, क्या तुम दोनों इस होली पर मुझे मेरे दोस्त वापस दोगे? बसंत, माफ कर दे मुझे। मैंने तुझे खो दिया था, अब तुझे पा लिया। भैरू, बसंत, आज के बाद कोई दुश्मनी नहीं, कसम है मुझे। होली की सुबह आई। सूरज की पहली किरण के साथ ही गांव रंगों से सराबोर हो गया। गलियों में रंग उड़ रहे थे, बच्चे पिचकारियां लेकर दौड़ रहे थे, बूढ़े भी जवानों को रंग लगा रहे थे, औरतें ठंडाई बांट रही थीं। मीरा कमला के घर पहुंचकर, कमला निकल, आज तो तुझे रंग के बिना नहीं छोड़ूंगी। आज मेरा मन बाग बाग हो रहा है। आज पहली बार मैं बिना डरे होली खेल रही हूँ। डर कैसा, रंग तो सबको एक सा कर देता है। देख, लाल रंग मेरे भी गालों पर है और तेरे भी। क्या फर्क है? होली है रे भैयो, आओ सब रंग खेलो। लो भैरू सिंह, लो रंग। कल्लू, आज तूने सबको सीख दे दी। असली मुसलमान वो है जो इंसानियत निभाए। और असली हिंदू वो है जो सबको अपनाए। आज हम दोनों ने सच्चा धर्म निभाया। दोपहर ढलने लगी थी। चौपाल पर पूरा गांव इकट्ठा हुआ। भैरू सिंह, जग्गा और बसंत तीनों थे। आज का दिन सुखपालिया गांव के लिए ऐतिहासिक है। 40 साल बाद आज 3 दोस्त फिर मिल रहे हैं। भैरू सिंह, जग्गा और बसंत, तीनों आगे आओ। आज मैं अपने जीवन की सबसे खुशनुमा होली खेल रहा हूँ। भैरू, जग्गा, आओ गले मिले। भाई, आज मेरी आंखों में आंसू हैं, लेकिन ये खुशी के हैं। इस होली ने हमें सिखा दिया कि दोस्ती क्या होती है। आज तो मैं ऐसा ढोल बजाऊंगा कि याद रखोगे। नाचो सब, नाचो। बच्चे इधर उधर दौड़ते हुए, अंकल रंग लगाओ, अंकल गुलाल दो। ला बच्चों, खूब रंग खेलो और याद रखना, बड़े होकर कभी दोस्ती मत तोड़ना। जी अंकल। आज मैंने तय किया है कि बसंत अब बंसी नहीं रहेगा। गांव वालों, हम सब मिलकर बसंत के लिए एक पक्का मकान बनाएंगे और उनका नाम रखेंगे मित्र निवास। गांव वाले तालियां बजाते हुए। वाह, बहुत अच्छा, शाबाश। बसंत भावुक होकर, मुझे क्या चाहिए मकान, बस तुम सबका प्यार चाहिए। अब प्यार भी मिलेगा, मकान भी मिलेगा और हर होली हम तीनों साथ खेलेंगे। शाम ढल गई। सबने नहाया धोया। अब गांव के सरपंच के आंगन में सभा थी। ठंडाई और गुलाल का दौर चल रहा था। कमला मीरा से, दीदी, आज की रात मैं कभी नहीं भूलूंगी। आज मैंने सीखा कि असली रंग तो दिल के होते हैं। सच कमला, जाति पाति सब ऊपरी चीजें हैं, असली चीज है इंसानियत। कल्लू खान गुनगुनाते हुए, रंग बरसे भीगे चुनर वाली, रंग बरसे, आज तो सबके दिलों पर रंग बरसा। बसंत उठकर, मैं सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ। आज मुझे मेरी जिंदगी वापस मिली। आज मुझे मेरे दोस्त वापस मिले। आज मुझे मेरा नाम वापस मिला। मैं बसंत हूँ। देखो, आज इस गांव ने साबित कर दिया कि प्यार और अपनापन ही सबसे बड़ा धर्म है। मीरा और कमला ने जाति की दीवार तोड़ी। कल्लू खान ने धर्म की सीमा लांघी। भैरू सिंह और जग्गा ने 40 साल पुरानी दुश्मनी मिटाई और बसंत को उसकी पहचान मिली। यही तो असली होली है। चुन्नी देवी, आज आपने सबको सीख दी है। आप सच्ची सरपंच हैं। नहीं कल्लू खान,
ये सीख तो आपने दी है। आपने बताया कि इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है। और मैंने सीखा कि दोस्ती कभी नहीं टूटनी चाहिए। अगर 40 साल पहले हमने सुलह कर ली होती तो मैंने अपनी जिंदगी के 40 साल नहीं खोए होते। हमारी गलती थी भाई, हमने तुझे खोया, लेकिन अब हम तुझे फिर कभी नहीं खोएंगे। रात अब पूरी तरह उतर चुकी थी। दिन भर जो रंग हवा में उड़ रहे थे वे अब जमीन पर ठहर गए थे। गलियों में हल्की हल्की ठंडक थी और दूर खेतों से मिट्टी की सौंधी खुशबू आ रही थी। सुखपालिया गांव की हर गली आज किसी चित्रकार की कैनवास जैसी लग रही थी। कहीं लाल, कहीं गुलाबी, कहीं पीले रंग की परतें। दीदी, अगर कल फिर सब पहले जैसा हो गया तो, अगर लोग फिर अलग अलग हो गए तो? कमला, बदलाव एक दिन में नहीं आता, लेकिन आज हमने शुरुआत कर दी है। आज अगर दिल मिले हैं तो कल कदम भी मिलेंगे। होली सिर्फ रंगों से नहीं होती। होली तब होती है जब कोई पुरानी बात भूल जाए, जब कोई मैं छोड़कर हम बन जाए। कमला मुस्कुराती है। वह पहली बार समझती है आज का दिन अलग था। मीरा थोड़ी देर चुप रहती है। कमला, दीवारें एक दिन में नहीं गिरती, पर दरार एक दिन में पड़ जाती है। आज वही दरार पड़ी है, और याद रखना, जहाँ दरार होती है वहीं से रोशनी अंदर आती है। दीदी, तुम्हें याद है जब मैं छोटी थी, जब स्कूल में मुझे अलग बिठाया जाता था? याद है, और याद है तू रोते हुए घर आई थी। तब तुमने कहा था, एक दिन ऐसा आएगा जब लोग तुझे तेरे नाम से जानेंगे, तेरी पहचान से नहीं। आज पहली बार लगा कि वो दिन शायद आ गया है। आया नहीं है कमला, आ रहा है, और उसे आने में वक्त लगेगा। अगर बीच में लोग थक गए तो हम याद दिलाएंगे, जैसे आज याद दिलाया। दीदी, तुम्हें कभी गुस्सा नहीं आता। इतने सालों तक सब सहा, इतनी बातें सुनी। आता है, बहुत आता है, पर गुस्से से अगर जवाब दो तो सामने वाला और कठोर हो जाता है, और अगर धैर्य से दो तो उसे सोचने का मौका मिलता है। आज जब भैरू काका ने मुझे खुद रंग लगाया तो मेरा मन हुआ रोने का। रोना भी ताकत होती है कमला, बस सही जगह पर होना चाहिए। आज पहली बार लगा कि ये गांव सिर्फ जमीन का टुकड़ा नहीं है, ये घर है। और घर वही होता है जहाँ इंसान डर के बिना सांस ले सके। दीदी, वादा करो ना। किस बात का? कि अगर कभी फिर सब वैसा होने लगे तो तुम फिर मेरे साथ खड़ी रहोगी। वादा। और सिर्फ मैं नहीं, अब पूरा गांव धीरे धीरे तेरे साथ खड़ा होगा। तब अगली होली और भी रंगीन होगी ना? हाँ कमला, क्योंकि उस दिन रंग सिर्फ चेहरे पर नहीं, जिंदगी में होंगे। बसंत, भैरू सिंह और जग्गा चौपाल पर बैठे हैं। उनके सामने बुझती हुई होलिका की राख हल्की हल्की चमक रही है। आज की आग ने सिर्फ लकड़ियां नहीं जलाई, इसने हमारे अहंकार भी जला दिए। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं और जग्गा एक ही चौपाल पर ऐसे बैठेंगे, बिना किसी कटुता के। मैंने भी नहीं सोचा था भैरू, पर आज जब तूने खुद आकर मुझे रंग लगाया तो लगा जैसे 40 साल का बर्फ पिघल गया। तीनों कुछ देर चुप हो जाते हैं। हवा में शांति है, लेकिन वह बोझिल नहीं, सुकून भरी है। कल्लू खान अपनी चारपाई पर बैठे हैं। दूर से बच्चों की हंसी की आवाज अब भी आ रही है। वह धीरे से अपनी जेब से एक पुरानी तस्वीर निकालते हैं, अपने अब्बा की। अब्बा, आपने कहा था बेटा, इंसान बनना सबसे मुश्किल काम है। आज शायद मैं थोड़ा इंसान बन पाया हूं। आज किसी ने मुझे अलग नहीं समझा, सबने गले लगाया। उनकी आंखें भर आती हैं, पर वह आंसू दुख का नहीं, अपनापन मिलने का था। घर की छत पर चुन्नी देवी बस खड़ी थीं। दूर फैला गांव उनकी आंखों के सामने था, जहां कभी दो मोहल्लों के बीच खामोशी की दीवार हुआ करती थी। कभी कभी एक त्योहार वो कर जाता है जो सालों की पंचायत नहीं कर पाती। वह आसमान की तरफ देखती हैं। चांद हल्का गुलाबी लग रहा था। गली के कोने में गुड्डू, बबली और बाकी बच्चे
अपनी पिचकारियां साफ कर रहे हैं। आज मजा आ गया। कल्लू चाचा ने खुद मुझे रंग लगाया। और भैरू काका ने मिठाई दी। पहले तो वो हमारे घर के सामने भी नहीं आते थे। और उस रात सुखपालिया गांव सचमुच बदल गया। किसी ने अपने पुराने हिसाब नहीं खोले, किसी ने अपने मन के दरवाजे बंद नहीं किए। आज रंग सिर्फ चेहरों पर नहीं लगे थे, दिलों में उतर गए थे। एक और होली बीत गई, लेकिन उसकी सीख, उसका रंग, उसका एहसास सुखपालिया के हर दिल में हमेशा के लिए बस गया। क्योंकि असली होली वही होती है जो चेहरे से उतर जाए पर दिल से कभी ना उतरे।